जोड़ी तैयार थी। टिल्लू बंदर गोल मटोल और भूरे फर वाला था। उसकी बड़ी चमकती शरारती आंखें हमेशा कुछ नया करने के लिए उत्साहित रहती थीं। उसके साथ था उसका सबसे प्यारा दोस्त बल्लू भालू। बल्लू लंबा चौड़ा और काले भूरे मुलायम फर वाला था। वो शांत, समझदार और सबकी मदद करने वाला था। दोनों की दोस्ती पूरे जंगल की शान थी। जंगल में होली का त्योहार आने वाला था। हर तरफ फूलों की खुशबू फैल रही थी। पेड़ों पर रंगीन झंडियां लहरा रही थीं। छोटे छोटे जानवर खुशी से उछल रहे थे। पूरा जंगल उत्साह से भरा हुआ था। टिल्लू ने ठान लिया कि इस बार वो सबसे अलग और सबसे मजेदार होली खेलेगा। उसने सोचा कि ज्यादा रंग मतलब ज्यादा मजा। उसने ढेर सारा रंग इकट्ठा कर लिया। रंगों के बड़े बड़े ढेर देखकर वो बहुत खुश हो गया। बल्लू ने धीरे से सोचा कि रंग कम हो लेकिन सुरक्षित और फूलों से बने हों। उसे लगा कि तभी असली मजा आएगा। फिर होली की सुबह आई। सूरज की सुनहरी किरणें जंगल में चमक रही थीं। टिल्लू ने बहुत तेजी से रंग उड़ाना शुरू कर दिया। कुछ ही देर में पूरा जंगल रंग बिरंगा हो गया। लेकिन जल्दी जल्दी में उसने पानी के पास बहुत सारा रंग गिरा दिया। तालाब का पानी रंगीन हो गया। छोटी छोटी मछलियां घबराकर इधर उधर तैरने लगी। ये देखकर टिल्लू का दिल घबरा गया। उसे लगा कि उससे गलती हो गई है। उसकी शरारती आंखों में चिंता दिखाई देने लगी। तभी बल्लू आगे आया। उसने सबको शांत किया। उसने सबको समझाया कि हमें त्योहार मनाते समय प्रकृति का ध्यान रखना चाहिए। अगर हम जंगल का ख्याल नहीं रखेंगे तो खुशियां अधूरी रह जाएंगी। फिर बल्लू ने फूलों से बने प्राकृतिक रंग लाने का सुझाव दिया। सारे जानवर जंगल के बगीचे में गए। सब ने मिलकर गुलाब, पलाश और गेंदे के फूल इकट्ठा किए। धीरे धीरे उन फूलों से हल्के और सुरक्षित रंग तैयार किए गए। इस बार टिल्लू ने धीरे धीरे और संभल कर रंग उड़ाया। तालाब के पास किसी ने रंग नहीं डाला। थोड़ी ही देर में पानी साफ होने लगा। छोटी मछलियां फिर से खुशी से तैरने लगीं। अब पूरा जंगल सुरक्षित और खुशहाल होली मना रहा था। रंग हल्के हल्के हवा में उड़ रहे थे। ढोल की थाप गूंज रही थी। सब जानवर मिलकर नाच रहे थे। टिल्लू इस बार पहले से ज्यादा खुश था। उसे समझ आ गया था कि खुशी समझदारी में छुपी होती है। बल्लू मुस्कुरा रहा था क्योंकि उसका दोस्त अब सीख चुका था। सूरज ढलते ढलते पूरा जंगल हल्के रंगों से चमक रहा था। आसमान सुनहरा हो गया था। फुरफुरी जंगल में शांति और संतोष का माहौल था। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि त्योहार खुशी से मनाओ, लेकिन प्रकृति और दूसरों का ध्यान रखना कभी मत भूलो।